तो हेलो गाइज, हमारे इंडिया ड्राइविंग 3D गेम के अंदर आ चुके हैं न्यू अपडेट। और न्यू अपडेट में आ चुके हैं न्यू वाली थार। तो गाइज इसके साथ साथ थार के साथ साथ हमारे इंडिया ड्राइविंग 3D के आ चुकी है न्यू वाली बोट। ये देख रहे हो गाइज, ये बोट आ चुकी है। तो गाइज अभी मैं आपको उस वाले पुलिस स्टेशन के पास ले जाता हूँ, उसमें कुछ चेंज हुआ है। तो चलिए गाइज, ये देखो पुलिस स्टेशन के पास आ गए। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर पुलिस स्टेशन के बाहर देखो ये पुलिस वाले ऐड कर दिए गए। अंदर देखो ये स्टार लगा दिया गया और अंदर पुलिस वाले बैठे हुए। इधर के साइड ये गाइज ये वो बैठे हैं लोग। इधर के साइड ये देखो इस कैदी को यहाँ पर जेल में बंद किया और पानी की सुविधा भी यहाँ पर कर दी गई है। तो गाइज अभी हम आपको देखेंगे, इन पुलिस वाले को मार के देखेंगे, देखते ये हमको मारते हैं नहीं। तो चलिए गाइज अभी मैं इनके ऊपर फाइट करता हूँ। ये देखो फाइटर नहीं गाइज, मुक्की से फाइट कर रहा हूँ तो कुछ भी नहीं हो रहा। चलिए गाइज बंदूक से इसको मारते हैं फायरिंग से। तो गाइज ये देखो फायरिंग करने के बाद ये बंदे। तो चलिए गाइज ये देखो गाइज ये पुलिस वाले हमारे पीछे पड़ चुके हैं और ये चारों तरफ से हमको घेर लिया और ये हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं। तो चलिए गाइज इनसे बच के हम यहाँ से चले जाते हैं और नहीं ये हमको मार देंगे और हमारे एचपी भी बहुत कम हो चुके हैं। चलिए गाइज थार गाड़ी के अंदर बैठ चुके हैं। तो गाइज मैं थार गाड़ी से अंदर बैठ के यहाँ पर बच के आ गया। तो गाइज अभी आपका इंतजार खत्म है। अभी मैं आपको चिट कोड देने वाला हूँ। सबसे पहले आपको गाइज डायनासोर का चिट कोड देंगे। हमारे इंडिया ड्राइविंग 3D में 3 न्यू डायनासोर ऐड हो चुके हैं। तो सबसे पहले चिट कोड है 5-1 निकालने के बाद ये वाला डायनासोर देखो गाइज, दिख रहा है आपको कितना बड़ा डायनासोर ये वाला ऐड हो चुका है। तो गाइज अभी आपको दूसरा डायनासोर का चिट कोड भी दूंगा, वो भी गाइज आपको ध्यान से देख लेना। तो गाइज आपको आप लगा लेना है 5-2 लगाने के बाद गाइज ये वाला डायनासोर आ चुका है। इसका नाम गाइज स्पिनो ऐसा नाम है गाइज, पता नहीं मेरे को ये भी नाम उसका। देखो गाइज क्या गजब का डायनासोर लग रहे हैं। तो गाइज अभी आपको लास्ट एंड फाइनल एक डायनासोर है, वो सबसे इनसे भी बहुत बढ़िया। तो गाइज उसका लगाना है 5-3 लगाने के बाद ये देखो गाइज ये सबसे बड़ा और विशाल का डायनासोर है। देखो गाइज, लेकिन गाइज इनकी अभी तक हम राइड नहीं ले सकते। अभी मैं एक अपडेट लाऊंगा, उसके अंदर हम राइड लेंगे इन सभी की। तो गाइज अभी आपको उस थार का चिट कोड दे देता हूँ। तो गाइज थार का चिट कोड लगा लेना है आपको 9191 लगाने के बाद ये थार का चिट कोड। ये देखो न्यू थार ऐड हो चुकी है। तो गाइज अभी आपको मिनी डायनासोर का चिट कोड दे दिया। ये गाइज मिनी डायनासोर गाइज, इसकी आप राइड ले सकते हैं। अगर गाइज आपको ये पता था इसका चिट कोड तो देख ले, नहीं पता तो अभी मैंने आपको बता दिया। तो गाइज अभी हम इसकी राइड लेके बता रहे हैं। तो गाइज ये देखो मैं इसकी राइड ले रहा हूँ। तो गाइज यहाँ तक आप हमारी वीडियो को देख लिया, तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो अभी तक कर दो। तो गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अपडेट के लिए।